वेलकम टू टेक ऑडियो पर आप सभी को फिर से स्वागत है। आज लेकर आया हूँ यामाहा का एम्पलीफायर जो है 6.1 चैनल का। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करो और वीडियो को शेयर करो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। ये हमारा चैनल पर विंटेज ऑडियो सिस्टम से ही जुड़ी हुई हर एक वीडियो आता है। ये यामाहा नेचुरल साउंड एवी रिसीवर है। सिनेमा DSP, डिजिटल DTS, डॉल्बी डिजिटल EX, लॉजिक 2 स्टीरियो मोड में आप AV स्पीकर सेट भी कर सकते हैं। इस स्टीरियो मोड पे 75 वाट पर चैनल 8 ohms पर आउटपुट वाटेज है 150 वाट 11.5 kg वेट है इसका। हमारा पास आया हुआ है सील पैक कंडीशन में, जैसा शोरूम कंडीशन होता है ऐसा ही है। सिंगल क्रैश भी नहीं है। हम जो भी कंटेंट लाते हैं वो परफेक्टली अच्छी ही होते हैं, चुन चुन के लाते हैं और कंडीशन भी बढ़िया होता है। कुछ एम्पलीफायर की बैक साइड देख के आपको पता चल ही जाएगा कैसा है कंडीशन। आप सभी की सपोर्ट के लिए मैं अपना फ़ोन नंबर डिस्क्रिप्शन में देता हूं और इंस्टाग्राम फेसबुक का भी लिंक देता हूं। आप चैट भी कर सकते हैं, लेकिन आप कॉल बिल्कुल मत करना अगर आप वीडियो की इसकी पूरा डिटेल्स मालूम नहीं होगा। मैं वीडियो में बेसिक डिटेल तो दे ही देता हूं और ज़्यादा डिटेल्स जानना चाहते हैं तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं। वीडियो के टाइटल में आपको मॉडल नंबर मिल जाएगा।